हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। ये मैंने एक लाइटिंग केबल मंगाई है अपने आईफोन के लिए। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, तो दिखाता हूँ मैं आपको कैसी है। ये मैंने मैसेज से मैंने ऑनलाइन मंगाई है। ये मेरे को 110 रुपये की पड़ी है। चलो सर, ये दिखाता हूँ। ये मैंने मंगाई थी अपने पावर बैंक के लिए, और इसको टेस्टिंग भी करता हूँ आपके सामने। चलिए। तो आप देख सकते हैं, सही है। ये बहुत चीप प्राइस में थी। तो ये काफ़ी बढ़िया, मैंने चीप प्राइस में मंगाई थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।